हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? अच्छे होंगे। तो आज मैं बना रही हूँ मिक्स वेजिटेबल सूप। सर्दी का मौसम चल रहा है और मार्केट में बहुत ही अच्छी अच्छी सब्जियाँ आ रही हैं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ रेखा, आप देख रहे हैं रेखा का किचन। अगर वीडियो पूरा देखने के बाद आपको अच्छा लगे तो इसे एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना और वीडियो को अपने दोस्तों फैमिली में शेयर करना भी मत भूलना। तो मैंने यहाँ पर सब्जियाँ ले ली है। तो मैं यहाँ पर फूल गोभी, पत्ता गोभी, शिमला मिर्च, गाजर, मटर, बीन्स और 1 इंच अदरक का टुकड़ा ले लिया है। इन सब सब्जियों को धो के बारीक बारीक काट लिया है। अदरक को बारीक बारीक कर लिया है। अगर आप लहसुन प्याज खाते हो तो ये भी यहाँ पर डाल सकते हो। तो मैं यहाँ पर कढ़ाई में 1 चम्मच सरसों का तेल ले लिया है। अब इसमें पहले अदरक को डाल दिया है। अदरक अच्छे से भुन गई है। उसके बाद इसमें शिमला मिर्ची को डाल दिया है। शिमला मिर्ची को भी 1-2 मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद इसमें बाकी की सब्जियां डाल देंगे। तो देखिए बाकी की सभी सब्जियां इसमें डाल देंगे और इसको 1-2 मिनट के लिए अच्छे से चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद इसको ढक के अच्छे से पकने देंगे। ढकने से हमारी सब्जियां जल्दी सॉफ्ट हो जाएगी। अब इसमें 1 चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालूंगी और टेस्ट के अनुसार नमक डाल दूंगी। इन सबको अच्छे से मिला के इसको ढक के अच्छे से पकने देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। इन सबको अच्छे से मिला देंगे। ये सूप बहुत ही हेल्दी बनकर तैयार होएगा और घर में सभी को बहुत पसंद आएगा। ढकने से सब्जियां जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगी। देखिए हमारी सब्जी अच्छे से कुक हो गई है। अब इसमें हम पानी डाल देंगे। तो मैं यहाँ पर 4 गिलास पानी डाल रही हूँ। अब इसको मिला देंगे और इसको अच्छे से इसमें अच्छे से उबाल आने देंगे। तो फिर से मैं यहाँ इसको ढक दूँगी जिससे पानी में उबाल जल्दी आ जाएगा। देखिए पानी में अच्छे से उबाल आ गया है। सब्जियाँ में अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो यहाँ पर इसको सूप को गाढ़ा करने के लिए मैं यहाँ पर 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर का यूज कर रही हूँ। तो कॉर्नफ्लोर को मैं पानी में अच्छे से घोल लूँगी। इससे इसमें कोई भी गुठलियाँ उठलियाँ नहीं रहे और ये आसानी से इसमें मिल जाए। तो देखिए एकदम पतला कर लिया है। अब इसको सूप में डाल के इसको अच्छे से मिला देंगे और एक उबाल आने देंगे। इससे जल्दी ही सूप गाढ़ा हो जाएगा। अगर आपके पास नींबू हो तो आप नींबू का रस भी ज़रूर डालिए। उससे भी सूप का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो आप देख सकते हैं सूप अपना गाढ़ा हो गया है। तो मैं यहाँ पर अब इसमें हरा धनिया की पत्तियाँ
डाल रही हूँ। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। देखिए हेल्दी सूप बनकर तैयार हो गया है। तो मिलते हैं एक अगले वीडियो में। बाय बाय।